एवरीवन एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो गाइस। तो ये वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ Ryzen 5600 का बजट पीसी बिल्ड। तो सूरज में हम लोगों ने अभी ये एक पीसी बिल्ड में क्या क्या कंपोनेंट्स यूज़ किए हैं। तो स्टार्टिंग में देखते हैं कि अब इसका पीसी बिल्ड का प्राइस क्या है, अराउंड 45,500 जो कि एक बजट पीसी बिल्ड है। तो देखते हैं कि हमने क्या कंपोनेंट्स यूज़ किया इसके अंदर। तो स्टार्टिंग में था तो स्टार्टिंग प्रोसेसर हमने यूज़ किया Ryzen 5 की तरफ से आना Ryzen 5 5600G जो कि आते हैं इंटीग्रेटेड ग्राफिक के साथ। तो इसको कैसा ना कि जो कि कमेंट में पूछते हैं कि ग्राफिक कार्ड लगा था, ग्राफिक कार्ड लगा। जी मीन्स इंटीग्रेटेड मीन्स कैसा ना कि इसको ग्राफिक कार्ड की ज़रूरत नहीं होती। एज ऑफ नाउ आप ऑनबोर्ड चला सकते हो। एज ऑफ नाउ आपको 2GB ऑनबोर्ड ग्राफिक देखने को मिल जाता है। तो इसको ग्राफिक कार्ड नहीं लगता एज ऑफ ना इनिशियली, तो आप बाद में भी लगा सकते हो। जैसा कि आप ग्राफिक कार्ड का प्राइस रिलेटेड है तो आप कोई भी ग्राफिक कार्ड लगा सकते हो एज पर योर चॉइस। तो इसके अंदर भी देखने को मिल जाता है, आपको 6 और 12 से देखने को मिल जाता है और इंटीग्रेटेड ग्राफिक का कार्ड के साथ है। इसके अंदर भी 2 वेरिएंट आते हैं 5600G और 5700G। तो प्राइस पड़ता है देखने को अराउंड 23,650 रुपीज़ ओनली। ओके, तो मदरबोर्ड की तरफ आता है तो मदरबोर्ड हमने यूज़ किया है MSI की तरफ से आने वाला MSI B450 Pro VDH Max जो कि आता है 4M के साथ, 4M स्लॉट के साथ आता है। और इसके अंदर भी एक NVMe का स्लॉट देखने को मिल जाता है। तो इसके अंदर भी आपको बेसिकली जो B450 सजेस्ट करता है वो भी हमें यही सजेस्ट करते हैं कि इसका जो VRAM रहता है एज ऑफ एंट्री लेवल में थोड़ा सा अच्छा रहता है। इसके अंदर आप थोड़ा बहुत एडिटिंग वगैरह भी कर पाते हो। बट कैसा नहीं कि एज अपना आप 5600G में अनटिल एंड अनलेस यू वॉन्ट इंस्टॉल ग्राफिक कार्ड आप एडिटिंग नहीं कर पाओगे। एडिट कर पाओगे बट कैसे 720p पिक्सल पे कर पाते हो। तो प्राइस पड़ता है आपको 6,250 रुपीज़ ओनली। ओके, सर रैम की तरफ आता है। रैम हम यूज़ किया XPG की तरफ से आने वाला XPG D30 जो कि आता है 3200 क्लॉक स्पीड के साथ आता है। तो इसके अंदर भी हम 2 ले सकते थे बट एक क्यों लिए कि इसका रीज़न ये है कि थोड़ा सा बजट बनाना था तो इसके अंदर आपने एक रैम यूज़ किया है। बट टू बी ऑनेस्ट कॉमन सेंस ये है कि आप ड्यूल स्टिक लेना कि ड्यूल स्टिक में आपको परफॉर्मेंस इक्वली बैलेंस होता है। बट एज ऑफ नाउ आप सिंगल स्टिक पे भी काम चला सकते हो। तो कैसा नहीं कि आप बजट थोड़ा इंक्रीज कर सकते हो तो आप 2 रैम भी ले सकते हो। प्लस कस्टमर बाद में अपग्रेड करने वाला है, अपग्रेड करने वाले तो कैसा 2 रैम भी हो जाएगा तो हार्ड डिस्क भी फ्यूचर में ले लेंगे। तो आपने SSD भी अच्छा यूज़ किया, बता दूँगा आपको नेक्स्ट में। तो इसका प्राइस पड़ता है आपको 2,007 रुपीज़ ओनली। ओके, SSD की तरफ आता है। SSD हमने यूज़ किया है XPG की तरफ से ना XPG Gamix S11 Pro जो कि आता है 3500 रीड एंड राइट स्पीड के साथ। S40 में कैसा नहीं कि आपको इसके अंदर XPG में आपको 2-3 वेरिएंट देखने को मिल जाते हैं। तो कैसा RGB भी आते हैं, नॉन RGB भी आते हैं। इसके अंदर एंट्री लेवल भी आती है बट इसके अंदर कैसे आपको 3500 की रीड एंड राइट स्पीड देखने को मिल जाती है। तो ऑलमोस्ट हीट प्लेटेड के साथ आती है ऑनबोर्ड। तो कैसा नहीं कि आप नॉर्मल भी ले सकते हो बट इसके अंदर भी कैसा WD वगैरह भी आती है। तो इसके अंदर आपको हीट प्लेट ऑनबोर्ड देखने को मिल जाती है। तो प्राइस पड़ता है आपको अराउंड 5,000 रुपीज़ ओनली। अभी तो पावर सप्लाई की तरफ आता है। पावर सप्लाई यूज़ किया Colomaster की तरफ से ना Colomaster 550 वॉट 80+ ब्रॉन्ज जो कि आते हैं 5 years वारंटी के साथ। इसके अंदर भी आपको फ्लैट केबल देखने को मिल जाता है। तो इसका बेसिक बात बताने की जरूरत है जो कि आपको मालूम ही रहेगा। तो प्राइस पड़ता है आपको 3,500 रुपीज़ ओनली। जैसे कैबिनेट की तरफ आता है। कैबिनेट हमने यूज़ किया है एंटेक की तरफ से आने वाला एंटेक NX 410 जो कि आता है 3 ARGB फैन के साथ आता है। तो आगे देख सकते हो आप 140 mm के 2 फैन देखने को मिल जाता है। पीछे एक 120 mm का फैन में देखने को मिल जाता है। कि ARGB है, आपका सिंक हो जाएगा मदरबोर्ड के साथ। तो इसके अंदर भी आपको स्क्रूलेस डिज़ाइन के साथ मतलब कैसा आपका विंडो टाइप ओपन देखने को मिल जाता है। इसके साथ आपका साइड का जो पैनल रहेगा ना तो आप विदाउट स्क्रूलेस नहीं, आपका डायरेक्ट मैग्नेटिक है। मैग्नेट डोर कैसा था वैसा ये इसका साइज मतलब डिज़ाइन बना है इस बार। तो इसके अंदर आपको फ्रंट में आपको 360 mm का रेडिएटर देखने को मिल जाता है, आप इंस्टॉल कर सकते हो। ऊपर की साइड आपको 240 mm का रेडिएटर पे लगा सकते हो। और बैक एंड साइड में कैसा बैक एंड साइड में 120 mm का आता है जिसका बजट टाइट होगा 120 mm का फैन भी लगा सकते हो, पीछे की साइड भी लग जाएगा। और इसके अंदर भी एक एडिशनल प्लस पॉइंट है जो कि लियनली में आता है। लियनली का एक छोटा सा वेरिएंट है जिसके अंदर आपको नीचे भी आपको 2 फैन देखने को मिल जाता है, मीन्स आप लगा सकते हो इंस्टॉल करके। तो कैसे ना आपको ऑलमोस्ट इसका अंदर स्पेस ज़्यादा मिलता है। इसको RGB करना तो RGB बंद भी कर सकते हो। फिर आपका इसके अंदर 120 mm का 2 फैन देखने को मिलता है। इसका मैसिव साइज है आगे का, मीन्स आप कूलिंग थोड़ा वेंटिलेशन अच्छा मिलता है। आगे की साइड आपको देखो ग्रिल देखने को मिल जाता है जो कि एयर वेंटिलेशन में थोड़ा और हेल्प करता है। और ऊपर की साइड भी देखो तो आपको इसका ये मैग्नेटिक ग्रिल देखने को मिल जाता है। तो डस्ट जमा रहेगा ना तो कैसा नहीं कि आपको खाली ग्रिल साफ करने की जरूरत है, पूरा कैबिनेट खोलने की जरूरत नहीं है। और इसका मेंटेनेंस भी इजी है, खाली ग्लोर घुमा दो हो जाएगा हम इसका। ओके, तो क्या प्राइस है कैबिनेट का? तो कैसा नहीं कि आपको बजट में लाना है तो फिर ये कंपोनेंट्स लाने पड़ेंगे। 3,400 3,200 भी इनफ है। बट कैसा नहीं कि आज के टाइम पे वो इतना ज़्यादा प्राइस देके मतलब नहीं है प्रोसेसर का, इसका इतना वैल्यू भी नहीं है। जो 5600 है 5700 जो कि आज के टाइम पे एक बजट प्रोसेसर है तो आप ले सकते हो। जिससे कि प्राइस तो नॉर्मल है ही है अभी भी, ये प्रोसेसर का प्राइस इन्फ्लेटेड नहीं है। 3200 चाहिए आपको 8,000 मिलता था, आप 18,000 देखने को इतना वर्थ नहीं है। 3400 4650 जो कि आपका ज़्यादा प्राइस देके मतलब नहीं है। 4650 एज इन आपका 5600G के प्राइस के बराबर देखने को मिल जाता है। तो वही है जो है 45,500 में हम दे पाएंगे। तो कैसा ना मॉनिटर जैसा आप मॉनिटर भी ले सकते हो। मॉनिटर आपको यूसेज कैसा रहेगा 75 144 जैसा लेना आप ले सकते हो। तो यही है चीज़।
ओके, तो फुल पीसी बिल्ड का क्या हमें प्राइस पड़ रहा है? तो 45,500 ऑल इंक्लूसिव देखने को मिल जाता है। बेसिकली ये कस्टमर आप पुणे से डायरेक्ट यहाँ पे आए पीसी लेने के लिए, तो आप देख सकते हो कि आप ऑल ओवर इंडिया शिपिंग भी है हमारा। तो कैसे ना आपको यूसेज जितना रहेगा आपको वैसा कॉन्फ़िगरेशन भेजो, हम आपको व्हाट्सएप के थ्रू आपको कॉन्फ़िगरेशन दे पाएंगे। अगर आपने इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो हम इंस्टाग्राम पे फॉलो कर चाहिए, हम डेली बिल्ड्स वगैरह लाते रहते हैं, डेली जो भी अपडेट्स वगैरह रहते हैं, प्राइसिंग वगैरह भी सब अपडेट करते रहते हैं। तो बी श्योर बी फ्रैंक टू मैसेज ऑन इंस्टाग्राम एंड व्हाट्सएप। ओके, तो सूरज भाई का नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा गाइस, टू डू फील फ्री टू कॉन्टैक्ट हिम। और ये था पूरा वीडियो अबाउट राइजन 5600G का पूरा पीसी बिल्ड जो फुल बजट में अभी के टाइम पे हम लोग ने किया है। और आई होप कोई वीडियो अच्छा लगा रहेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर एंड ऑल विशेस कम टू गाइस। और अगर आपको ग्रीन एप्पल कंपनी के बजट पीसी बिल्ड्स देखने रहेंगे तो वो लेफ्ट साइड में है, और अगर आपको उनका मॉनिटर का वीडियो देखना रहेगा तो वो राइट साइड में, तो ज़रूर देखना।